चलो ठीक अच्छे अल्प बाट अच्छे ठीक ब्रिज नहीं जा तापर जीवा है आज हमर एही पिला लेट करिवो हला आउ किछि नो एही पिला ही लेट करिवो व्हाई आर यू नॉट वेकिंग अप काली लेट सोइतले तो काली कोड लेट सोइतल काल 10 रे सोइछ तू कोन तमर ऑक्सीजन प्रॉब्लम होची मामा रे जी पूरा ऑक्सीजन प्रॉब्लम होची कोन मामा रात रे कोन हला सफोकेटिंग टिटी लागतला हां सफोकेटिंग सोई होनतला हां माने पछा दिन भारी भारी बरा लागतला ओहो भाई माने वर्तमान जिनस होचे आमे काजारु बाहर छु आज आमे जिबो चिचम ब्रिज तो आज रो भाई पागटा पूरा भयंकर हला माने पूरा टोटल केमिति पाग मु कहि दोछु माने पहाड़ ऊपर बरफ माने बरफ पड़ला बेला स्नोफॉल बेला पाग आ तळे होची वर्षा पाग ए देखि दोछि देखो एई बडा देखा होची हां पूरा क्लाउडी अछि आपण देखि परिबे जे बाहर जो माने जो पहाड़ बडा बड़ बड़ पहाड़ देखा ता ऊपर पूरा माने बादल बडा पूरा सर्कल कर रखि छथि सेई बडा सीन तो देखा जाओ मजा आसी माने एबे बर्तन हमको हिमालयन रो जो क्लाइमेटिक इफेक्ट आसुची हां अंकल आंटी करले यासिका मत लागुची स्नो लेपर्ड एठी हगी की जाईची गंधिया करी नहीं नहीं से नहीं सेठी गोटे केव अछि हां जो से केव रे सत्तरे हां से माउंटेन रे जीवनी बहुत केव अछि ता माने स्नो लेपर्ड आउ सब स्नो एनिमल्स अछि वाइल्ड एनिमल्स अच्छा डेंजर एनिमल्स हां ये स्नो लेपर्ड हमको अटैक कर परिबनी हमें जेते जीवा नहीं नहीं स्नो लेपर्ड ता केबे भी अटैक कर परबो कर परिबो से बहुत डेंजर टाइगर हमें तो बेसी डेंजर ना अरे नाइ से मन हमटू डरिबेनी डरिबेनी जे माने बहुत लोकान को देखि जंती खाया पाए हां से मन खाइ ले चंदी ऑलरेडी तले से माने बे डरिया किमिति हमें तो ओडिसा रो आसु ना हमर बेसी ताकत अरे बाबा हां अरे से ओड़े बे बोछि पारे मने मन करबे ओडिया बुझी परिबनी नहीं नहीं से खाली जिमेदी आउ बाकी सब एनिमल्स जिमेदी कोथि से सिमेदी बुझियो से छाती तळे थाए जणे लुची पचा रुचि कहे रहे पापा किछि हां सेपरे बहुत गाय अछि So this is the world famous Chicham Bridge. हाँ सब टॉलेस्ट अल्टीट्यूड भी अच्छी हो Look down. Oh my God, that's so deep. हाँ फोन गळे बने तो ना गड़ेल तो जीवु चली कि नहीं के आसीबु हबनी अब नहीं So this is how the Chicham bridge looks like. Climate is भाई साहब पूरा डेंजरस भाई माने पूरा डेंजरस टिके हिंदी टिके ओडिया मिक्स करी कथा होची तळ टिके देखो भाई डर माडियो पूरा हम एक स्पॉट भी आसी गला नेक्स्ट वन पूरा माने मजेदार लगुची बढ़िया चलछ चलो चलो आगे चलो So this trip is sponsored by Go Mechanic. Thank you so much Go Mechanic for supporting us for such kind of trips. नमस्कार भाई मैंने जय जगन्नाथ वेलकम बैक टू द चैनल तो न्यू वीडियो से आज आपण मैंने देखिथिबे वर्तमान माने जो वीडियो रो ऑलरेडी देखि सारथे कि देखिबे चिचम ब्रिज होची एशिया रो वन ऑफ द हाईएस्ट अल्टीट्यूड ब्रिज आ बोधे सब टॉलेस्ट ना कोन ता छडा एबे वर्तमान हमें अच्छू गोटे मोनेस्ट्री रे जोटा ना होची की मोनेस्ट्री गोटे बहुत बड़ मोनेस्ट्री एटा स्पीति वैली रे तो आम पछे रे अछि मत लगुच चलिया पड़ो ना हालिया लगे मास्टा काढ़ी चलिया पड़ो ना हेनी बाकी आज क्लाइमेट बहुत ठंडा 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 लगुच अरे मास्क बुझल काढ़ी चलिया पड़ो कहीं कल ना पूरा टोटल मुहर निश्वास ना पड़े ना हेनी एक ब्रीदिंग प्रॉब्लम हम पुणी मास्क पिंध डेंजर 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 पूरा डेंजर यशिका रिमूव यू हैव टू रिमूव योर मास्क But then breathing problem hobo. So let's go. I am a safety person. Huh? What? You are a safety person? Why? I wear mask. A mask तो नाकर गली जाऊँ सेफ्टी कौन ये बड़े तो हवा सब पड़े हुए गला तोर आर मास्क पिंधनु कहीं एटा के पिंचु अरे आर मास्क तो होटल रे तो एमती केम तो होटल में मास्क छाड़ दूचु अब गोप्रो पड़ी देबा ओहो गोप्रो पड़े तू मते नुआ किनी देबू आउ कौन मु कहली भाई जैकेटा टे पिंधि पकड़ा ठंडा ठंडा पवन होची
जर फर हो पुणी भाई हैरान पुणी मामा पुणी मैंने जैकेटा गिफ्ट करची ना से कह गोटे गिफ्ट कली जे जैकेटा खाली डिक्की रे रही रही काइला ओहो भाई हालिया लगुच मास्क काटद दिस इज बेटर ओके शुणु मत लगुच ये गाड़ी टाणीबनी ऊपर को जावा पड़ो है पावर दरकार तू फास्ट गियर पकई जीवु है एकदम स्लो स्लो चलिबो तमें मम लास्ट गियर पकाओ चलो मते लाजु कि उल्टा चली हाँ रिवर्स गियर सी भी बढ़िया रिवर्स गियर पूरा टोटल डाउन गियर जावे तळकु अन्नीर पूरा डाउन गियर अरे अन्नी जीवन अरे सतरे गियर नहीं हो ओहो टो करिया को बड़े होता टोकरा पड़ो अरे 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 टो गाड़ी अवेलेबल हाँ रेडी भाई ताको ने बनला आरस डकिया पड़ियो हाँ आरसी रोड साइड असिस्टेंट आरसी ठीक कर अरे पापा को पड़ जीव हो तले तमे गोटे काम करना नहीं तमे एटलीस्ट चल के सही पर्यंत जाओ ऊपर को हां से ऊपर को जा रही है कोन स्नो लेपर्ड धरि के ताल ठीक अच्छे बागवान ठीक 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 चलो लेट्स गो पापा हाँ ऊपर चढ़े परबा हाँ इजी आसना जी जब पाखर अच्छे आस एई तो आगे यही तो आगे ठीक ठीक आग मुंडटा पापा मैं दौड़ ही जाऊँ दो अरे ऊपर पूरा ऊपर हाँ पूरा पूरा चलो जम्मा दौड़ना रे हले हो जी तू भी हले गेलो स्लो शुणु स्लो हले हो एमने ब्रीथ एमती देखे जोर ब्रीथ हाँ यस कर सेमती हाँ देखिलु रिलैक्स लगिला थकी गले हाँ बहुत थके हमें ब्रीथिंग प्रॉब्लम नहीं ये जो कल राउंड यसिका का हालत खराब हो गया ओह नो चलो ठीक अच्छे अल्प बाट अच्छे ठीक ब्रीथ नहीं जा जीवा है अरे कौन यसिका एत जल्दी थकी जाऊँ चली पड़ोनी हाँ चल पारू चॉकलेट मिलले चल पारू ना खाली चिप्स खाए ओहो चिप्स मिलले चली पारू हाँ चिप्स एंड जूस बोला ही ऐसे लगा बाकी एठी व्यूटा पूरा खतरनाक रोड पूरा मस्त है Okay, touch some up, some up. तते कौन भल लगे मैंने जो आसलु मते भल लागिला से जो कहला ने हाँ। कोन से कहला मम्मी आरे ने से सब कहला तो बुझी पारलु कहला नो ले हाँ हां कहले हाँ तो बुझी पारलु इंग्लिश कहले हाँ और तते तो इंग्लिश आसे नहीं आस ए तो डॉगी गला पछे गोटा आसबे मन चा छाड़ी पड़े मम्मा को तो सो कि मनस्वी भी बुला होगला एने बर्तन प्लान होची आमे माने जीवु काजा से टिके लंच करिवु लंच कला परे तापर आमे बाहरिबु लांगजा आउ कॉमिक विलेज आउ गोटे कोन हिकिम ए दि तीनटा जगह अछि से सब आज बुलाबुली करी सार दबु साला परे काली आमे भाबुछु बाहर जीवु टुवर्ड्स लद्दाख से होची प्लान